सब कहते हैं जैसे हो वैसे रहो, लेकिन सच ये है जैसे ही तुम असली बनते हो लोग तुमसे दूर होने लगते हैं। यहाँ लोग तुम्हारी सच्चाई नहीं, तुम्हारी एक्टिंग पसंद करते हैं। जितना फेक उतना फेमस, जितना रियल उतना इग्नोर। अगर तुम चुप रहो तो एटीट्यूड और बोल दो तो ओवर। मतलब साफ है, तुम चाहे जैसे भी रहो लोगों को प्रॉब्लम होगी ही। यहाँ दर्द समझने वाला नहीं, बस जज करने वाले मिलते हैं। हर कोई तुम्हारी स्टोरी जानना चाहता है, लेकिन सुनना कोई नहीं चाहता। लोग कहते हैं हम साथ हैं, पर सच में साथ तब तक है जब तक तुम उनके काम के हो, वरना तुम बस एक ऑप्शन हो। तो अब सीख लो, इस सोसाइटी में सच्चा नहीं समझदार बनना पड़ता है, क्योंकि यहाँ दिल से नहीं दिमाग से खेला जाता है।